ऑल इंडिया मेडिकल प्रैक्टिशनर एसोसिएशन के संरक्षक डॉक्टर रोहन मेरे साथ में हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि मध्य प्रदेश में जो इतने बच्चे मारे गए कफ सिरप की वजह से, आप लोगों का फाइमा का अभी तक इस पर क्या टेक है? देखिए, जो बच्चों की मौतें हुई हैं बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और हमारी पूरी संवेदनाएं हैं परिवार के साथ, घर वालों के साथ। और हमें एक सुधार की आवश्यकता है, उसकी पुकार आज हम लोग सब लोग सुन रहे हैं। कई सारे ऐसे ड्रग कंपनीज हैं जिनको बैन हो जाना चाहिए था। कई सारे ऐसे ड्रग कॉम्बिनेशन हैं जो मार्केट में अवेलेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। मार्केट में अवेलेबल ड्रग्स को विदाउट प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में मिलना आजकल बहुत ही आम बात हो गया है। जो अभी मध्य प्रदेश का इशू आया है जिसमें कि छिंदवाड़ा में क्लोराम्फेनिकोल और मिथाइलफेनार्मीन जो कॉम्बिनेशंस हैं जिसको बैन करके रखा गया था, वो बड़े ही आसानी से मिल रहे हैं। और सिर्फ वहाँ नहीं, आप दिल्ली में भी जाएंगे तो भी आपको बहुत ही आसानी से किसी भी केम शॉप में मिल जाएंगे। तो इससे तीन चार चीज़ें हम लोगों को सबसे पहले जाननी है। सबसे पहली बात ये है कि ये जो ड्रग्स हमारे पास अवेलेबल आते हैं, मार्केट में आते हैं, इनकी अवेलेबिलिटी कैसे होती है। इनको कई तरह के लाइसेंस लेने पड़ते हैं। डीजीसीए का जो ड्रग कंट्रोलिंग अथॉरिटी है उसका अप्रूवल चाहिए होता है, सेंट्रल का चाहिए होता है, स्टेट का चाहिए होता है, फार्मेसी को लाइसेंस चाहिए होता है। इन सारे पेपर वर्क के बाद कहीं ना कहीं ये ड्रग मार्केट में आते हैं। तो ये सारे पेपर वर्क को जो जिन लोग भी ग्रीन सिग्नल देते हैं, उन सभी लोगों पे स्ट्रिक्ट एक्शन होना चाहिए। उन सभी लोगों पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। और ये जो एक पैसा दो और सर्टिफिकेट लो वाला धंधा इस देश में प्रचलित हुआ है मेडिकल सेवाओं में, चाहे वो नेशनल मेडिकल कमीशन के लेकर के हो, चाहे वो बड़ी बड़ी संस्थाओं को लेकर के हो, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। और इसी के वजह से जो स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा रही है देश में, वो अभी बहुत ही इनिशियल स्टेज पर है। ये बहुत आगे जाएगी और ये बहुत ही घातक साबित होगी आने वाले वर्षों में। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि जब उस कॉम्बिनेशन की दवा को लेना ही नहीं था, तो आखिर डॉक्टर ने लिखी कैसे और बाजार में आई कैसे? यहाँ तक कि दिल्ली में कई सारे दुकानों पर इस तरीके के जो कॉम्बिनेशन की दवा है वो आ रही है, और बाकायदा जो ब्रांडेड दवाइयाँ हैं, जो ब्रांडेड कंपनियां हैं, वो इस दवाइयों को लिख रही हैं, वो देखिए, कर रही हैं। ऐसा है कि कई सारी इस कॉम्बिनेशन की दवाइयाँ अवेलेबल नहीं होनी चाहिए थी और ये मार्केट में अवेलेबल है। तो ये डॉक्टर जो अवेलेबल मेडिकेशंस रहती हैं वो लिखता है। डॉक्टर अपने लेवल पे इतना में ज़रूर गलत है कि 18 दिसंबर 2023 को केंद्र सरकार का कोई नोटिफिकेशन था जिसके बारे में मैं खुद भी एक डॉक्टर होने के नाते अभी अवेयर नहीं था। ये इतनी बातें हुई अच्छा। हैं तो अवेयर हुआ हूँ। ये हम्म। अवेयरनेस भी केंद्र सरकार का काम है, राज्य सरकार का काम है, बताना काम है लोगों को, उस पर वार्निंग साइंस लिखना काम है। ये सारी चीज़ उसमें ये लिखी हुई है कि ये जो ड्रग आया है, ये ड्रग जो बिकेगा, जो 5 साल से उम्र के अधिक वर्षों वालों के लिए बिकेगा, उसमें भी वार्निंग लेबल चिपका रहे। जैसे तंबाकू खाते हैं तो उस पर वार्निंग लेबल चिपका होता है कि तंबाकू से ये हानिकारक हानि होती है, ये नहीं खाना चाहिए। शराब पे लिखा रहता है, बार्स में जाइए तो लिखा रहता है कि 25 साल से कम को सेवन करना नहीं है। इसी तरह से मेडिकल जो ये बॉटल्स हैं उसमें मैन्युफैक्चरर को लिखना था, इसके ये नहीं लिखा हुआ था। आप इन जनरल ये जब मार्केट में कोई ड्रग अवेलेबल है तो वो ड्रग डॉक्टर लिखेगा ही। ये डॉक्टर की जिम्मेदारी ज़रूर होती है कि उस जो दवाई लिख रहा है उसके बारे में उसको पूर्णतया जानकारी हो। इसमें डॉक्टर की कहीं ना कहीं भूल हुई है, लेकिन सिर्फ उसके ऊपर एक बलि का बकरा बना करके उसके ऊपर इस तरह से उसको अरेस्ट कर लेना ताकि लोगों में एक शांति बैठ जाए कि हाँ कुछ एक्शन हुआ, ये बहुत ही खराब है, ये बहुत ही निंदनीय है, घृणापूर्ण है। तो फाइमा की तरफ से सर कोई अभी कोई प्रेस स्टेटमेंट जारी होगा क्या? क्या कहा जाएगा उसमें? जी, हम लोग आज ही फाइमा की तरफ से प्रेस रिलीज जारी करेंगे और उसमें हम इस बात को रेखांकित करेंगे कि ये जो पूरा सिस्टम है जिस वजह से ये दिक्कतें आ रही हैं उसको कैसे सुधारा जाए। और सिर्फ डॉक्टर पे जो स्केपगोट बनाया जा रहा है उनको तुरंत रिहा किया जाए। उन्होंने किसी कोई सिग्नल तोड़ता है तो उस पर फांसी की सज़ा नहीं होती है। उन्होंने कोई ऐसा कार्य नहीं किया है जो कि उनको जेल में बंद कर दिया जाए। उस तरह से तो फिर दवाई बेचने वाले से लेकर के माता पिता ने जो दवाई दिया है उन सभी लोगों को जेल में बंद कर देना चाहिए। ये कहीं से भी सेंसिबल नहीं है। जहां पर गवर्नमेंट के लैब्स हैं, गवर्नमेंट को ओनर्स लेना होगा। जहां पे ऑफिशियल्स अदर इन्वॉल्व हैं, चाहे वो आईएएस ऑफिसर हो, बड़े बड़े अधिकारी हो, इन लोगों से हम डरने वाले नहीं हैं।
ये चाह रहे हैं कि एक डॉक्टर को बलि का बकरा बना करके हम आगे कर दें कि इन्होंने लिखा क्यों। अरे भाई, आपका एक सरकारी डॉक्टर है, आपने उसको अवेयर क्यों नहीं कराया? आपके क्या अस्पताल में चारों तरफ ये लिखा हुआ है, बैनर्स लगे हुए हैं कि ये दवाइयाँ की कॉम्बिनेशन नहीं देनी है? क्या आपके अस्पताल में ये क्लासेस हुई हैं इसको लेकर के? मेडिकल एजुकेशन की, कंटिन्यूड मेडिकल लर्निंग की क्या प्रोटोकॉल्स आपने मेंटेन करी? आप 2023 में ऐसे रोज 10,000 नोटिफिकेशन गवर्नमेंट निकालती है, क्या एक एक पढ़ता रहेगा? एटलीस्ट गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ऑफिशियल्स की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनको उसमें खड़ा उतरना होगा, उसमें उनको ओनस लेना पड़ेगा। ये एक जो लोगों के बीच में जो वो एक कभी गर्मी रहती है कि कुछ नहीं हुआ, एक्शन नहीं हुआ, एक्शन नहीं हुआ, उस एक्शन को शांत कराने के लिए जो सबसे कमजोर कड़ी मिलता है वो एक सरकारी डॉक्टर होता है, वही किया जा रहा है यहाँ पे, ये बिल्कुल ही दिख रहा है। तो निश्चित तौर पर फाइमा का साफ तौर पर कहना है कि आखिर जब इस कॉम्बिनेशन की दवाइयों पर वार्निंग लिखनी चाहिए, जागरूकता फैलानी चाहिए डॉक्टरों के भीतर में, इन दवाइयों को लाइसेंस कैसे मिला, इन सारी बातों पर कहीं ना कहीं फाइमा सवाल उठा रही है और उसका ये साफ तौर पर कहना है कि स्केपगोट डॉक्टर को बनाया जा रहा है। दिल्ली से कानन पात्रा के साथ रवीश रंजन शुक्ला, एनडीटीवी इंडिया।